जो खांसी और चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है, तो इसको कैसे ठीक किया जा सकता है? पहले तो एहतियाती तदाबीर, मास्क का इस्तेमाल करें और मास्क के साथ साथ आप वज़ू करें 5 मरतबा, तो उसमें गले को अच्छे तरीके से साफ़ करें। बाद जब आप घर में आए, आप एक कहवा बना के पी लें कि अगर आपका सांस को साफ़ करना है, खांसी आ रही है, तो सिर्फ अदरक का कहवा बना के शहद मिला के पी लें, या गुड़ ले, उसमें आप पुदीना और अजवाइन इसका कहवा बनाएं, या अदरक का कहवा बनाएं, उसमें गुड़ डाल के, तो गुड़ वो वाला कहवा पी लें, तो आपकी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, सांस वाली सारी परेशानियाँ ठीक हो जाएंगी।